सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने कहा कि मौजूदा केंद्र और उत्तर प्रदेश की सरकार की नीतियों से आम जनमानस परेशान है। एसआईआर मामले में बीएलओ मर रहे हैं। यूपी में सिरप का काला कारोबार फल फूल रहा है। उन्होंने माफियाओं पर तंज कसा कि सरकार वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया प्रोग्राम को बढ़ावा दे रही है। माफिया फल फूल रहे हैं। मऊ जिले के घोसी विधानसभा क्षेत्र से विधायक रहे स्वर्गीय सुधाकर सिंह की श्रद्धांजलि सभा से लौटने के बाद सठियाव कस्बे स्थित पूर्व मंत्री चंदेव राम यादव के आवास पर रात में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने उत्तर प्रदेश की भाजपा सरकार पर व्यंग कसते हुए कहा कि खांसी हो तो देसी दवा खा लेना, लेकिन सिरप मत पीना, जानलेवा हो सकता है। एसआईआर मामले पर सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि बीएलओ की मौत पर समाजवादी पार्टी ने 2 लाख रुपए बीएलओ को देने का वादा किया है। कई परिवारों को वो लोग दे भी चुके हैं। दिल्ली की सरकार और चुनाव आयोग से उन्होंने मांग की है कि उसे मृतकों को 1 करोड़ रुपए दें और सरकारी नौकरी दें। चुनाव आयोग की जिम्मेदारी बनती है कि किसी का वोट कटे नहीं, लेकिन उन्होंने आरोप लगाया कि भाजपा के दबाव में चुनाव आयोग वोट काटने का काम ज्यादा कर रहा है। उन्होंने मतदाताओं को आगाह किया कि वह जागरूक होकर अपना नाम दर्ज कराएं। उन्होंने यह भी कहा कि पीडीए के लोगों को परेशान किया जा रहा है। कई लोगों को बरसों से न्याय नहीं मिल रहा है। आजम खान, गायत्री प्रजापति, रमाकांत यादव जेल में हैं। ऐसे बहुत सारे समाजवादी पीडीए परिवार के लोग हैं जिनके ऊपर अन्याय और हमला हो रहा है और झूठे मुकदमे लड़ रहे हैं। सरकार वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया का प्रोग्राम चला रही है। बीजेपी के लोग तमाम माफिया इसमें मुनाफा कमाने में लगे हैं। उनकी सभी से अपील है कि सब लोग अपना वोट कटने से बचाएं और भारतीय जनता पार्टी बाबा साहब के दिए हुए अधिकार से छीनने की तैयारी में है। उन्होंने आजमगढ़ के बारे में कहा कि वह यह क्षेत्र है जिसने समाजवादियों को हमेशा मौका दिया है। रिकॉर्ड टाइम में समाजवादी पार्टी सरकार में सठियाओं की नई चीनी मिल बनी। उत्तर प्रदेश का सबसे आधुनिक चीनी मिल थी, लेकिन आज वह ठीक से नहीं चल पा रही है। उन्होंने और क्या कहा, सुनिए आप उनकी बात। वैसे तो आजमगढ़ का नाम दुनिया में है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचार में शामिल रहती है। जिस क्वालिटी का काम होना चाहिए उस क्वालिटी का काम नहीं कर रहे हैं। हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के ठेकेदार काम कर रहे होंगे। मुझे याद है कन्नौज में जो रेलवे स्टेशन बन रहा था, इतनी घटिया बल्ली लगाई थी, बांस की बल्ली लगा दी, पुरानी बल्लियां लगा दी। उसका परिणाम ये हुआ कि पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ढह गया था। और उसके बाद हम लोगों ने जब लोकसभा में उठाया सवाल और कहा कि ये मॉडर्न और वर्ल्ड क्लास यहाँ पर बने रेलवे स्टेशन, लेकिन नहीं काम हुआ। आजमगढ़ की जनता ने नेताजी हमें और समाजवादियों को कई बार चुना है और धर्मेंद्र को भी अभी चुना है। आने वाले समय में जब भी रेलवे बजट आएगा और जब भी हम लोगों को मौका मिलेगा, हम उठाएंगे और कहेंगे कि आजमगढ़ का सबसे आधुनिक रेलवे स्टेशन बने और ऐसा न हो कि घटिया चीज लग करके एक घटिया रेलवे स्टेशन बन जाए। हमारी सभी से अपील है कि सब अपना वोट बनवाएं, कटने से बचवाएं, और कटने से जब बचेगा और जुड़ जाएगा जब वोटर लिस्ट में, तभी डाल पाएंगे। वरना भारतीय जनता पार्टी बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर जी का दिया हुआ अधिकार और उनके संविधान के तहत जो अधिकार मिला था हमें एक वोट डालने का, उसको भी छीनने की तैयारी है। ये एसआईआर तब हो रहा है जब बीजेपी हार गई, और एसआईआर जानबूझ करके ला रहे हैं क्योंकि इन्हें तमाम मुद्दों पे बहस नहीं करनी है। बेरोजगारी, महंगाई, भ्रष्टाचार पे बहस नहीं करनी है, लोगों को उलझा के रखना है। पहले इन्होंने नोटबंदी में उलझाया आम जनता को, जीएसटी से उलझाया हमारे व्यापारियों को, कोविड में पूरी जनता को फंसा दिया और वैक्सीन लगवा दी। अब उसके परिणाम आ रहे हैं कि लोगों की जान जा रही है। कई रिपोर्ट्स हैं इस तरह की, कई जर्नल्स में वो रिपोर्टें आई हैं, और अब एसआईआर लगा करके पूरी जनता को परेशान कर रहे हैं। और आधार को भी बिल्कुल खत्म कर दिया इन्होंने। आधार की कोई भूमिका नहीं रही, जबकि आधार हमारा पहचान था। आधार हमारा सब रिकॉर्ड रखता था, सब डॉक्यूमेंटेशन उसके अंदर, सब डिजिटलाइज, हमारी पिक्चर है, हमारे फिंगर्स है, हमारी रेटिना है, आईज है, सब कुछ है। उसके बावजूद भी ये आधार को कुछ मान ही नहीं रहे। इसका मतलब ये है कि कोई सोच समझ करके रणनीति के तहत कोई साजिश षड्यंत्र है जिससे कि हमारा वोट कट जाए। ये सुझाव है, अभी गुड़ की आपने बर्फी खिलाई मुझे, खांसी हो तो गुड़, सौंठ और जो आपकी अदरक होती वो मिला के खा लेना, काली मिर्च, लौंग, इनका कफ सिरप मत लेना। अगर कफ सिरप ले लिया आपने तो हो सकता है कई लोगों की जान चली जाए। दवाई में भ्रष्टाचार, और इसमें बड़े बड़े लोग शामिल हैं। ये वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया का प्रोग्राम चला रहे बीजेपी के लोग। वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया, और तमाम माफिया इसमें लगे हुए मुनाफा कमाने में।
सुना है आजमगढ़ तक बात आ गई है। कई हजार करोड़ का मामला निकल रहा है। तो ये जो भी लोग शामिल हैं इनके खिलाफ कार्रवाई हो। इस मामले को रफा दफा करके भी अन्याय करने की कोशिश करेंगे। सर, न्याय की बात की जा रही है। ये कोई एक एग्जाम्पल नहीं, ऐसे तमाम एग्जाम्पल हैं जहां कई लोगों को वर्षों से न्याय नहीं मिल रहा। अब देख रही है आदरणीय आजम खान साहब जेल में हैं, कितने साल हो गए। प्रजापति जेल में है, रमाकांत जी जेल में है। ऐसे बहुत सारे समाजवादी लोग हैं या पीडीए परिवार के लोग हैं जिनके ऊपर अन्याय हो रहा है, झूठे मुकदमे लगे। आजमगढ़ में रोडवेज की बस से टक्कर के बाद आजमगढ़ बलिया राजमार्ग पर एक महिला की मौत के कारण जाम में फंसे सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने तत्काल परिजनों को 1 लाख की आर्थिक सहायता दी, 1 लाख पार्टी से दिलवाने का आश्वासन दिया और अन्य मुआवजे जिला प्रशासन से दिलाने का भी आश्वासन दिया। तब जाकर 45 मिनट से अधिक समय तक आजमगढ़ बलिया राजमार्ग पर लगा हुआ जाम समाप्त हुआ। सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव मंगलवार को लखनऊ से वाया आजमगढ़ होते हुए घोसी के विधायक रहे स्वर्गीय सुधाकर सिंह की 13वीं में श्रद्धांजलि अर्पित करने जा रहे थे। जहानागंज थाना क्षेत्र के बस्ती के हरैया गांव के 50 वर्षीय लाल मुनि पत्नी जोखन राम दवा लेकर घर लौट रही थी और दोपहर करीब 1 बजे आजमगढ़ से मऊ की ओर जा रही रोडवेज की बस के चपेट में आने से उनकी मौत हो गई। दुर्घटना के बाद आक्रोशित ग्रामीणों ने जाम लगा दिया था। सूचना पाकर आजमगढ़ से एसपी ट्रैफिक विवेक त्रिपाठी और सीओ सदर आस्था जायसवाल वहां पहुंची। काफी मान मनोबल के बाद सपा सुप्रीमो द्वारा आर्थिक सहायता दिए जाने के बाद जाम समाप्त हुआ। महिला की मौत पर दुख जताया। बहुत दुखद घटना हुई कि कोई बस आकर के उसको टक्कर मार गई जिससे उसकी जान चली गई। पति और उसके परिवार और जो बाजार के लोग थे वो मांग और धरने पे बैठे थे। उनकी मांग थी कि परिवार की मदद हो, जो दोषी उनके खिलाफ कार्रवाई हो, लेकिन पुलिस का व्यवहार थोड़ा ठीक नहीं था जिसके कारण उन्हें रोड जाम करना पड़ा। जब मैं आया तो उस परिवार की मदद की। 2 लाख हम पार्टी से मदद कर रहे हैं और यहाँ के जिलाधिकारी जी से बात की तो उन्होंने आश्वासन दिया है कि जो सरकारी योजना है उसे शामिल कर करके उस परिवार का सहयोग चाहिए। धन्यवाद। भगत सिंह जी हमारे बीच नहीं है, बहुत लोकप्रिय जमीनी नेता है और आज उनकी 13वीं थी। उनके कार्यक्रम में, पारिवारिक कार्यक्रम में शामिल होने आए और जहां मैं बैठा हूं मंत्री जी के घर और आसपास और ये क्षेत्र
वो है जिसने समाजवादियों को हमेशा मौका दिया। सठियाओं चीनी मिल, आपको याद होगा यहाँ के हमारे सभी समाजवादी नेता, किसान और आम जनता ये चाहती थी कि सठियाओं चीनी मिल चालू हो, बने। आपको याद होगा रिकॉर्ड टाइम में समाजवादी सरकार में सठियाओं चीनी मिल बनी और सबसे आधुनिक चीनी मिल थी यही सठियाओं चीनी मिल। इसका विस्तार और होता, जिस तरह का बाजार बन गया है कि एथेनॉल लगातार मार्केट बढ़ रहा है, एथेनॉल के लोग मुनाफा कमा रहे हैं, या इसके जो बाई प्रोडक्ट्स हैं जो और भविष्य में बनने थे, बिजली बननी थी, फर्टिलाइजर बनता है यहाँ पर, बायो फर्टिलाइजर होता है यहाँ पर, और इसी तरह एथेनॉल का भी काम शुरू हो जाता, जो कि न केवल यहाँ के आसपास के किसानों की बल्कि अर्थव्यवस्था जो आपस है लोकल, उसको भी कहीं न कहीं लाभ पहुंचता। लेकिन जितनी समाजवादी सरकार में कोशिशें हुई उसके बाद से पूरा काम ठप पड़ा हुआ है। यहाँ पर भुगतान से लेकर के किसानों की मदद ये सरकार नहीं कर रही। इसी तरह ये एक्सप्रेस वे बना था, यहाँ के पुराने नेता सब जानते होंगे, हमने सबने मिलकर के विधानसभा के सामने शिलान्यास किया था, और जिस डिजाइन, जिस टेक्निकल चीजों के साथ जितना खूबसूरत ये एक्सप्रेस वे बनना चाहिए था उतना नहीं बनाया, और इसके आसपास जो विकास होना चाहिए था गरीबों और किसानों के लिए वो भी मंडी या सुविधाएं नहीं दी। अब समय सरकार का नहीं बचा है। इसने जहां महंगाई बढ़ाई है, बेरोजगारी बढ़ाई है और इतना करप्शन हो रहा है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। करप्शन पीक पर है, अन्याय पीक पर है। तो भविष्य में हम भरोसा दिलाते हैं समाजवादी पूर्वांचल एक्सप्रेस वे जिस मकसद से बना था, यहाँ की ग्रामीण अर्थव्यवस्था को जोड़ने के लिए, बुनकर भाइयों को सुविधा देने के लिए, सस्ती बिजली, कारखाने, उद्योग लगे, उस दिशा में हम लोग काम करेंगे। और भविष्य में मऊ, आजमगढ़, गाजीपुर, बलिया या जौनपुर या अम्बेडकर नगर या आगे का इलाका हम देखेंगे, ये और खुशहाल हो और आगे बढ़े, उसके लिए हम लोग योजनाएं लाएंगे।